अगर आपके पास टाइम कम हो और झटपट कुछ बनाना हो तो सिर्फ 5 मिनट में बनने वाला ये दही चटनी टोस्ट आप ज़रूर ट्राई कीजिए। करना कुछ नहीं है, बस एक मिक्सचर जार में फ्रेश कोरिएंडर, ग्रीन चिली और लहसुन लेके दरदरा पीस दीजिए और दही में धनिया पेस्ट, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, ब्लैक सॉल्ट, ब्लैक पेपर और थोड़ा सा नींबू का रस डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब पैन को अच्छे से हीट करके उसके ऊपर थोड़ा सा बटर डाल के दही चटनी के साथ ब्रेड को अच्छे से कोट करके गोल्डन ब्राउन होने तक ब्रेड को दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेना है। इसको आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हो या फिर शाम को इवनिंग स्नैक्स के लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। एंड हर बार की तरह ब्रेड का पहला पीस भी इस बार भी बच गया। बहुत ही इजी रेसिपी है और आसानी से बन भी जाता है, तो डेफिनेटली ट्राई कीजिए। चलो बाय।